My best of the greetings to you, dear learner. I'm your educator, Mr. GB Suar. I welcome you to my YouTube channel of schooling और बीएड फर्स्ट ईयर फाइन आर्ट प्रैक्टिकल के तौर पे आज हम ये डिस्कशन रखेंगे। पिछले जो दो लेक्चर्स हमने बनाया था रिगार्डिंग द सिलेबस सेंसिटाइजेशन फॉर द बीएड फर्स्ट ईयर स्टूडेंट, आप अगर नहीं देखा है द जनरल स्ट्रक्चर ऑफ द कोर्स कंपोनेंट्स उसके लिए एक, और इंटर्नशिप के लिए बीएड इंटर्नशिप या प्रैक्टिस टीचिंग के लिए एक, ये दो आप देख सकते हैं। ये आई बटन में लिंक है, आप जा कर के वहाँ देख सकते हैं। आज देखते हैं ये कोर्स कंपोनेंट का ये भाग हमने कवर किया था, बी भी कवर किया था, सी में भी कवर कुछ हुआ था, और आज हम देखेंगे सी का ये जो ईपीसी पार्ट है, ईपीसी कोर्स ऑन एनहेंसिंग प्रोफेशनल कैपेसिटीज, ये ईपीसी 1, 2, 3, 4 करके है। ईपीसी 1, ईपीसी 2, ईपीसी 3, ईपीसी 4। 1, 2 हालांकि आपको सेकेंड ईयर में पढ़ाया दिया जाएगा, खाली 3, 4 ईपीसी 3 एंड ईपीसी 4 ये दोनों है फर्स्ट ईयर बच्चों के लिए। ईपीसी 3 है फाइन आर्ट, परफॉर्मिंग आर्ट और परफॉर्मिंग आर्ट म्यूजिक एंड परफॉर्मिंग आर्ट ड्रामा, ये दो, और फाइन आर्ट एक है। ईपीसी 3 का ये 3 चॉइसेस है आपके पास। आप फाइन आर्ट ले सकते हो, या परफॉर्मिंग आर्ट के तौर पे ड्रामा ले सकते हो, या परफॉर्मिंग आर्ट की इंडियन म्यूजिक भी ले सकते हो, कोई एक, एनी वन आउट ऑफ दिस 3। तो मोस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूशंस दे प्रेफर फाइन आर्ट, तो इसलिए हमने फाइन आर्ट का बात आज करेंगे यहाँ। ये एक ऐसा प्रैक्टिकल है, इट इज़ ऑफ 2 क्रेडिट के लिए है और 50 मार्क्स है, और कंटैक्ट आवर्स है 32 कंटैक्ट आवर्स है। तो ये 50 मार्क्स आपको बिल्कुल 50 से 50 मिल सकता है इफ़ यू आर टेकिंग प्रॉपर केयर इन अंडरस्टैंडिंग द कोर्स, और या प्रैक्टिकल का जो पेपर है वो अगर आप थोड़ा बहुत समझ में आता है और आपको ट्रेनिंग मिलता है हाउ टू ड्रॉ एंड हाउ टू डू द थिंग्स, वो आपसे हो जाएगा। मेरा भी हुआ था, सो डोंट वरी अबाउट दैट। तो ये ईपीसी 3, ईपीसी का मतलब कोर्स ऑन एनहेंसिंग प्रोफेशनल कैपेसिटीज, प्रोफेशनल कैपेसिटीज, एनहेंसिंग प्रोफेशनल कैपेसिटीज। आज फाइन आर्ट देखेंगे, ठीक है, आगे चलते हैं। ये 50 मार्क्स के लिए है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप वीडियो को लास्ट तक देखना है, बिकॉज आई विल बी कवरिंग मेनी थिंग्स एंड फाइनली आई विल टेल यू ऑन द लास्ट स्लाइड, आई विल समराइज द टॉपिक के टास्क क्या होगा और कैसे रिपोर्टिंग आप करोगे, वो मैं समझाऊंगा टुवर्ड्स लास्ट पार्ट ऑफ दिस लेक्चर में। तो हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्या है, ये जो पेपर का ऑब्जेक्टिव क्या है। ये पेपर का ऑब्जेक्टिव 1, 2, 3, 4 ऑब्जेक्टिव है। पहला ऑब्जेक्टिव तो है एक्सप्लेन डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स जो है अवेलेबल है ग्लोबल बेसिस में, वो आर्ट फॉर्म्स को सारे एक्सप्लेन किया जाएगा। और दूसरा है प्रिपेयर 2D एंड 3D टीचिंग एड्स। टीचिंग एड्स क्यों पढ़ाया जाता है ये कोर्स आपको, क्योंकि आप जो बच्चों को पढ़ाएंगे क्लास पे, इसलिए आपको टीचिंग एड्स के साथ जाना पड़ेगा। अगर आप टीचिंग एड्स का क्या टीचिंग एड्स है और कैसे उसका इस्तेमाल किया जाता है, और इंडिविजुअल के लिए क्या है, और स्मॉल ग्रुप के लिए क्या है, और लार्ज ग्रुप के लिए क्या क्या टीचिंग एड्स है, ये सारे हमने एक सीरीज बनाया है। अप स्कूलिंग में आप जा कर के वहाँ आप देख सकते हो टीचिंग एड्स करके, ऑलमोस्ट 5 लेक्चर है वहाँ पर अवेलेबल है टीचिंग एड्स, ठीक है, वो आप देख सकते हैं। आई बटन में आपका लिंक मिल जाएगा, ठीक है, आप उसको ज़रूर देखिएगा बिकॉज इट विल हेल्प यू। ये पेपर और टीचिंग एड्स दोनों मतलब कम्प्लीमेंट्री विथ ईच अदर। ईपीसी 3 सॉरी, हाँ, ये रहा ईपीसी 3 और टीचिंग एड्स का ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है। अगर आप ईपीसी 3 पढ़ रहे हैं मतलब टीचिंग एड्स के लिए आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और दूसरा क्या है, 2D 3D मॉडल आप बनाएंगे, और
तीसरा है कलेक्ट मटेरियल्स फ्रॉम द लोकेलिटी एंड प्रिपेयर लो कॉस्ट एंड नो कॉस्ट टीचिंग एड्स। लो कॉस्ट एंड नो कॉस्ट, जिसका कस्ट कम है, ऐसे टीचिंग एड्स को आपको बनाना है। कैसे बनाएंगे? आपका जो आर्ट इंस्ट्रक्टर है वो आपको बताएंगे क्लासरूम पे। और फाइनली क्या करेंगे आप, जब एंड ऑफ द प्रोग्राम होगा, आप एक एग्जीबिशन, आर्ट एग्जीबिशन कंडक्ट करेंगे, ठीक है, वहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। ये सारा ऑब्जेक्टिव है। आगे देखते हैं। देखिए डिटेल कोर्स कंटेंट क्या है, इसमें डिटेल कोर्स कंटेंट क्या है, आपको कहा जाएगा कि विजुअल आर्ट क्या है, विजुअल आर्ट क्या है और उसका क्या क्या सारे स्किल्स है, ये सारे आपको बताया जाएगा, ठीक है। ये सेंसिटाइजेशन टुवर्ड्स विजुअल आर्ट। और दूसरा क्या है, सर्वे ऑफ द नेचुरल रिसोर्सेस, जो आपका मतलब क्या है, नेचुरल रिसोर्सेस कहाँ पर आपका अवेलेबल है, वो सारे आपको इमीडिएट विसिनिटी, इमीडिएट लोकेलिटी में क्या क्या अवेलेबल है, सो दैट यू कैन मेक यूज ऑफ दोज आइटम्स इन योर आर्ट प्रिपरेशन में क्या क्या है, वो सर्वे आपको कैसे सर्वे करेंगे, कहाँ से क्या लाएंगे, मैंने एक लिस्ट भी तैयार करके रखा है, लास्ट में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। और फिर रिप्रोडक्शन ऑफ आर्ट, जो विजुअल आर्ट आपको पढ़ाया गया उसको आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप उसको रिप्रोड्यूस करेंगे, उसी आर्ट का नकल उतारेंगे यहाँ पर नंबर 3 में। और चौथा में क्या करेंगे, फिनिश्ड ड्राइंग करेंगे। आप ड्राइंग करेंगे, आपको सिखाया दिया जाएगा फ्री हैंड स्केच प्लस इंजीनियरिंग ड्राइंग, कुछ ज्योमेट्रिकल शेप के साथ, ये आपको सिखाया दिया जाएगा। और पेंसिल एंड कलर्ड लेआउट्स फाइनली आप बनाएंगे। जो सारे हैं ये आप नॉलेज मिल गया, यहाँ पर आप सर्वे कर लिया और यहाँ आप सीख लिया, मतलब कॉपी कर लिया, कैसे देख देख करके सीख लिया। और फिनिश ड्राइंग आप बनाएंगे नंबर 4 एंड नंबर 5 में, ठीक है। और आगे देखते हैं विजुअल आर्ट, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर आपको आर्ट का इम्पोर्टेंस क्या है, स्कोप क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, और चाइल्ड आर्ट, फोक आर्ट, फाइन आर्ट, ये सारे डेवलपिंग स्किल्स इन विजुअल आर्ट आपको बताया दिया जाएगा इससे पार्ट में, पार्ट ऑफ द पेपर में। यहाँ पर मैंने एक लिस्ट रखा है। चाइल्ड आर्ट मैंने बताया, देखिए चाइल्ड आर्ट क्या है, ये सारे चीज़ आपको सिलेबस में ये मतलब मेंशन नहीं है, आई एम डूइंग इट फॉर यू। ये सारे हमने 8 मतलब 8 टाइप्स ऑफ डिफरेंट चाइल्ड आर्ट कलेक्शन लिया है, और जहाँ से आप क्या करेंगे, मतलब आपका टीचर इसके हिसाब से आपको बताएंगे कि चाइल्ड आर्ट कैसा होता है। जैसे कि रेज्ड सॉल्ट पेंटिंग, ये एक फॉर्म है, ठीक है। और मतलब जो ग्लू, सॉल्ट, इधर लिक्विड, वाटर कलर, पेंट और फूड कलरिंग मिला के आप सॉल्ट आर्ट बनाएंगे, ठीक है। ये रहा सॉल्ट आर्ट, ये सॉल्ट आर्ट। और ऑयल पेस्टल पेंटिंग, ये आपको पता है ऑयल पेस्टल पेंटिंग क्या है, मतलब कंबाइन द वाइब्रेंट कलर्स एंड स्मूथ एप्लीकेशन ऑफ ऑयल पेस्टल्स विद बेबी ऑयल फॉर ए पेंटिंग इफेक्ट के लिए, ठीक है। और नेचर सन कैचर्स, वो क्या है, ये एक चाइल्ड फॉर्म ऑफ आर्ट है। ये सारे नेचर सन कैचर्स, ये रहा नेचर सन कैचर्स। कोई मतलब यू ट्राई मेल्टिंग क्रेयंस, क्या करेंगे उसमें कि पेपर प्लेट या कोई फ्रेम जैसा आप पेपर प्लेट ले लीजिए, वहाँ पर आप चिपकाते जाइए, ये सारे, या लिप्स चिपकाते जाइए या फ्लावर चिपकाते जाइए, ऐसे सारे बना के आप बनाएंगे नेचर सन कैचर्स। और वाटर कलर, वाटर कलर आपको पता है, जो मेल्टिंग क्रेयंस, आर्ट ऑन कैनवास पैनल्स, देन वाटर कलर्स फॉर ए वाइब्रेंट वाटर कलर, ये सारे चीज़ आप प्रोजेक्ट की तौर पे आप सीखेंगे। ये खाली किड्स के लिए नहीं है, इट इज़ मेड फॉर किड्स, बट ये फाइनली आपके साथ ट्राई होगा, बिकॉज आपने कभी किया नहीं ना, इसलिए आपके साथ ट्राई हो रहा है एट द फाइनल स्टेज में। और सॉल्ट पफी पेंट, वो भी ऐसा है। और प्लेट ऑफ मॉडलिंग, देखिए ये डफ मतलब ये गूंदे हुए आटा या मतलब मैदा, ये सारे चीज़ को लेकर के ऐसे आप फॉर्म्स बनाएंगे, ऐसे आप फॉर्म्स बनाएंगे। और मार्बल पेंटिंग, ये भी सिखाया जाएगा। और स्पिन पेंटिंग, मतलब जो स्पिन होता है, क्या है स्पिन पेंटिंग, जो फेवरेट है किड्स का, ये जो सलाड स्पिनर होता है, घर में जो सलाड स्पिनर होता है, ये किड्स स्पिनर भी आता है आर्ट मशीन जैसा, उसको लेकर के आप ऐसा फॉर्म या ऐसा
डिज़ाइन आप बना सकते हैं। ये सारे चाइल्ड आर्ट का मैंने बताया है, ये आपको सिखाया जाएगा। और देखिए फोक आर्ट, इसके बारे में भी चर्चा होना चाहिए क्योंकि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। फोक आर्ट आपको ये फाइन आर्ट प्रैक्टिकल में जो वेदर वेंस होता है, ये वेदर वेंस क्या है? वेदर वेंस मतलब ये आर्किटेक्चरल ऑर्नामेंट टू द हाईएस्ट पॉइंट ऑफ बिल्डिंग, जो बिल्डिंग के ऊपर लगाया जाता है जस्ट नो दैट कौन सी साइड से विंड आता है, ये जानने के लिए। ये एक मतलब ऐसा का आर्ट है, ये पुराना है, काफ़ी पुराना है, बट दिस हैज़ इट्स ओन सिग्निफिकेंस इन द विजुअल आर्ट फॉर्म में, फोक आर्ट में ये जाना जाता है। ये रहा वेदर वेंस, ओल्ड स्टोर साइंस ऐसे ऐसे, या आप कार्व्ड फिगर्स ऐसे, देखिए कार्व्ड फिगर्स ऐसे, ये सारे आपको भी बताया जाएगा। और इटिनेरेंट पोर्ट्रेट्स, ये सारे इटिनेरेंट पोर्ट्रेट्स क्या है? मतलब जो बंजारन लोग होते हैं उनके ऊपर जो मतलब फोटोग्राफ बनते हैं, ट्रेडिशनल पोर्ट्रेट्स या पोस्ट कार्ड्स ऑफ रेसिडेंस, स्टिल फोटोग्राफी, ऐसे सारे जो भी बनाता है ऐसा सारा मतलब इटिनेरेंट पोर्ट्रेट्स, उसको कोई नहीं जानता है लेकिन वो बना के चला जाता है, इट बिकम्स ये कलेक्शन हो जाता है, ठीक है। और आपको भी फायर बकेट्स भी कैसे तैयार करते हैं वो भी आपको सिखाया जाएगा। ये सारे चीज़ आपको सिखाए जाएंगे, ठीक है। और देखते हैं पेंटेड गेम बोर्ड्स, ये भी फोक आर्ट के अंडर आता है। ये गेम बोर्ड्स को पेंटेड कैसे करते हैं। और मतलब कास्ट आयरन डोर स्टब्स मतलब डोर के पास कैसे जो बंद होता है डोर ना खुलने से, मतलब ऑटो ओपनिंग नहीं होगा डोर स्टॉपर अगर होगा, ठीक है। और ये रहा, और क्या है, हाँ कराउजल हॉर्सेस, ये कराउजल हॉर्सेस है, ये भी आपको सिखाया जाएगा। मतलब जो मेरी गो राउंड्स वाला हर्स है या फ्लाइंग हॉर्सेस या हॉबी हॉर्सेस उसको बोलते हैं अमेरिकन भाषा में, ठीक है, वो भी आपको सिखाया जाएगा। मतलब ये सारे चीज़ है, क्या सिखाया जाएगा, दैट इज अंडर द डिस्क्रिप्शन ऑफ द आर्ट टीचर। वो आर्ट टीचर आपको बताएगा, जो भी रिसोर्स होगा आपके पास ऐसे ही बनाते आपको सिखाया दिया जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ देखिए, ये क्या है, ये है मतलब क्रोशे, ये भी एक फोक आर्ट फॉर्म है। क्रोशे मतलब ए हैंडीक्राफ्ट इन विच yarn इज मेड अप टू टेक्सचर्ड फैब्रिक बाय मीन्स ऑफ हुक्ड नीडल। ये सारे चीज़ ये है, उसका पिक्चर है, ठीक है। वो कौन सा राइट है कौन सा रंग है ये आपको दिखाया गया है। और है एम्ब्रॉयडरी, है ये रहा एम्ब्रॉयडरी आपको पता है आर्ट ऑफ डेकोरेटिंग मटेरियल, प्राइमरली टेक्सटाइल फैब्रिक से बनाता है वो, ठीक है। और आगे देखते हैं और भी विजुअल आर्ट फॉर्म क्या क्या है। जस्ट गेट ए नॉलेज, गेट ए काइंड ऑफ फर्स्ट हैंड नॉलेज अबाउट द विजुअल आर्ट फॉर्म्स अवेलेबल, ठीक है। और फेल्ट मेकिंग क्या है, जो कंबल ब्लैंकेट, फेल्ट मेकिंग उसको बोलते हैं। इट्स एंशिएंट प्रोसेस फॉर मेकिंग ए डेंस ड्यूरेबल वार्म फैब्रिक, जो मतलब विंटर में काम आता है। ये रहा, ठीक है। कैसे बनाते हैं वो वूल फाइबर फ्रॉम द शीप विच श्रिंक्स एंड मैट्स टुगेदर व्हेन मॉइस्चर, फ्रिक्शन एंड हीट आर अप्लाइड टू इट, ऐसे बन जाता है वो। और क्या है, नीटिंग आपको पता होगा, ये रहा नीटिंग ये मशीन से भी हो सकता है, हाथ में भी हो सकता है, ये भी आपको सिखाया जाएगा। और लेस मेकिंग, ये रहा लेस मेकिंग क्या है, इट्स ए डेलिकेट फैब्रिक मेड ऑफ yarn और थ्रेड इन एन ओपन वेव लाइक पैटर्न में वो बनाते हैं। ये मशीन में भी होता है, हाथ में भी होता है, ऐसे डिजाइन करके उसके ऊपर जैसे सोफा वगैरह में आता है, वो लेस मेकिंग है, ठीक है। अच्छा, और आगे देखिए, ये गया आपका फोक आर्ट का। अब देखते हैं फाइन आर्ट क्या है। अभी मैंने बताया कि फाइन आर्ट क्या है। क्या है फाइन आर्ट? फाइन आर्ट में आपका ये सारे चीज़ फाइन आर्ट कहलाएंगे। पेंटिंग हो, आर्किटेक्चर हो, स्कल्पचर हो, म्यूज़िक हो, पोइट्री हो, परफॉर्मिंग आर्ट्स हो, फोटोग्राफी हो,
आजकल फिल्म मेकिंग एंड कंप्यूटर आर्ट या डिज़ाइनिंग, ये सारे चीज़ फाइन आर्ट में लिस्टेड है। मैंने कुछ कुछ लिया है, बट दिस इज़ ओनली सजेस्टिव लिस्ट ऑफ फाइन आर्ट, ठीक है। और फाइन आर्ट में देखिए बहुत सारा चीज़ हमने कलेक्शन में लिया है। यू विल नॉट गेट इट इन द प्रिंटेड सिलेबस। ये देखिए फाइन आर्ट में उड़ीसा का बहुत सारा फाइन आर्ट हमने लिया है, और ट्राइबल में ट्राइबल आर्ट्स कुछ है फाइन आर्ट में, वो भी हमने लिस्ट बनाया है। जैसे कि पट्टचित्र है, शांडाट है, पाम लीफ पेंटिंग्स है, झोटी चीता या मुरुज है, हॉर्न वर्क है, पेपर माशे है, और एप्लिक वर्क है, और लाखों वर्क है, लाखों वर्क, और फिलिग्री वर्क है। ये रहा आपका पेपर माशे, पेपर माशे, ठीक है। ये सारे चीज़ जो है मैं आपको जो बता रहा हूँ, दिस ऑल आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ फाइन आर्ट प्रोग्राम जो आपके साथ होगा बीएड जब आप कर रहे हैं या करेंगे, ठीक है। ये वारली आर्ट, ये ट्राइबल आर्ट, तांजर पेंटिंग्स और तांजावर पेंटिंग्स जिसको बोलते हैं, उसका एक ही चीज़ है। और मधुबानी आर्ट और शौरा पेंटिंग्स, व्हील आर्ट, गोंड आर्ट, पट्टचित्र पेंटिंग्स और कलामाजेथु आर्ट, ये सारे चीज़ है आपका फाइन आर्ट में, ठीक है। ये देखिए आई हैव कलेक्टेड सम ऑफ द फाइन आर्ट्स ओवर हियर। ये है मतलब क्या है, ये है फिलिग्री वर्क, ठीक है। फिलिग्री वर्क मतलब ये कोई गोल्ड या क्या है सिल्वर को लेकर के बनाते हैं। फाइन आर्ट का मतलब आपको समझना चाहिए कि इट इज़ एस्थेटिक या ब्यूटी सेंस में जो आपका क्रिएटिविटी होगा उसको बोलेंगे हम फाइन आर्ट। इट डिस्टिंग्विशेस फ्रॉम डेकोरेटिव आर्ट और अप्लाइड आर्ट which also has to serve some practical function. पोट्री या मोस्ट मेटल वर्क जैसे फिलग्री हो गया, ये भी उसके अंदर आते हैं। पेंटिंग, ड्राइंग, प्रिंट मेकिंग, स्कल्पचर, सेरामिक्स, फोटोग्राफी, वीडियो, फिल्म मेकिंग, डिज़ाइन, क्राफ्ट्स, आर्किटेक्चर, ये सारे चीज़ फाइन आर्ट के अंडर है, ठीक है। और पट्टचित्र, ये देखिए हम दिखाएंगे आपको, ये रहा पट्टचित्र, ये रहा पट्टचित्र, और ये रहा एक वारली आर्ट है, और ये गोंड आर्ट है, और ये शौरा पेंटिंग है, और ये लाखों वर्क है, लाखों वर्क, ठीक है। ये सारे चीज़ दिस आर वेरी फेमस एंड ग्लोबल नेचर है उसका। शैंड आर्ट भी है, ठीक है। उड़ीसा में ये सारे चीज़ हमने जो चीज़ आपको बताया अभी दिस विल बी योर प्रैक्टिकल कोर्स इन द बीएड प्रोग्राम, ठीक है। और देखिए ये मतलब पाम लीफ पेंटिंग है ये, और ये है झोटी चित्ता, और ये रहा मधुबानी आर्ट, ये कलामाजेथु आर्ट है। ये सारे चीज़ आपको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा ड्यूरिंग योर कोर्स, बीएड कोर्स, फर्स्ट ईयर के बच्चे जो हैं। अच्छा अब देखते हैं, अभी हो गया फर्स्ट पार्ट ऑफ योर सिलेबस का जो फर्स्ट पार्ट ये ओवर हो गया। अब सेकेंड पार्ट देखते हैं। सेकेंड पार्ट क्या है? सेकेंड पार्ट में आपका सर्वे ऑफ द नेचुरल रिसोर्सेस, जैसे मैंने आपको बताया था, सर्वे ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस मतलब जो इमीडिएट एनवायरनमेंट में क्या क्या चीज़ मिलता है, सो दैट यू कैन ब्रिंग देम एंड मेक यूज वाइल डूइंग द आर्ट एंड अदर काइंड ऑफ मतलब क्राफ्ट वर्क जो है आप कैसे कर सकते हैं, ठीक है। कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस फॉर प्रिपरेशन ऑफ आर्टिस्टिक मटेरियल, उसके ऊपर भी आप एक रिपोर्ट भी लिखेंगे फाइनली। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। जैसे हो गया, मैंने बहुत सारा लिस्ट लिया है, जैसे इमीडिएट एनवायरनमेंट में चारकोल आपको मिल जाएगा, वुडन फ्रेम मिल जाएगा, कानवास मिल जाएगा, नेचुरल क्ले, स्क्वीज्ड बॉटल्स, नेचुरल कॉलर मिलेंगे, फाइब्रस हॉस किया जो कॉयर कोकोनट का होता है वो भी मिल जाएंगे, स्ट्रिंग्स एंड रोप्स मिलेंगे, कॉटन या जूट मिल जाएंगे, सीड्स मिल जाएंगे, बैम्बो, ड्राई ग्रास, क्लॉथ्स, लीव्स, ड्राई फ्रूट, एंडोकार्प ऑफ कोकोनट ये भी मिल जाएगा, और ओल्ड न्यूज़पेपर ये भी सजेस्टिव है, ETC एट्सेट्रा।
ये सारे चीज़ मतलब नेचुरल रिसोर्सेज से आपको मिलेगा, ये भी आपको बता दिया जाएगा। आई हैव गिवन यू ए लिस्ट सो दैट लेटर ऑन जब कोर्स शुरू होगा आपको कोई तकलीफ ना हो सोचने में या ढूंढने में, ठीक है। अच्छा, तीसरा तीसरा हिस्सा है आपका पेपर का रिप्रोडक्शन ऑफ आर्ट। अब आपने विजुअल आर्ट देख लिया, फाइन आर्ट देख लिया, चाइल्ड आर्ट देख लिया, ये सारे चीज़ देख लिया और कलेक्शन भी कर लिया, और अभी आप रिप्रोड्यूस करेंगे आर्ट को, हैंडीक्राफ्ट को, ट्राइबल आर्ट को, चाइल्ड आर्ट को, लैंडस्केप को, फ्लावर, वेजिटेबल्स, ट्रीज, बर्ड्स, एनिमल्स, बुक इलस्ट्रेशंस या बुक कवर आप बनाएंगे, न्यूज़पेपर से एडवर्टाइजमेंट कैसे डिजाइन होता है वो भी करेंगे, इनविटेशन एंड ग्रीटिंग्स कार्ड कैसे बनाते हैं वो भी बनाएंगे, ठीक है। कलेक्शन ऑफ एटलीस्ट 6 ऑफ ईच काइंड, हर किसी चीज़ से 6 कलेक्शन आप करेंगे, ठीक है। ये एक एल्बम के तौर पे आप प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। वो डिपॉजिट होगा मतलब डिपार्टमेंट को टुवर्ड्स द पार्शियल फुलफिलमेंट ऑफ द प्रोग्राम या ये पेपर कंप्लीशन के लिए। ड्राइंग ऑफ पिक्चर्स, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स, एनिमल्स, बर्ड्स, ह्यूमन फिगर्स, हाउसेस इन सिंपल फॉर्म, ब्लैक बोर्ड में आप उसको कैसे ड्रा करना है वो आपको सिखाया दिया जाएगा, ठीक है। एनिमल जैसा ये सारे चीज़ आपको ब्लैक बोर्ड में सिखाया दिया जाएगा। सो विद द हेल्प ऑफ द चॉक यू विल जस्ट कॉपी रिप्रोड्यूस द आर्ट्स ऑफ दिस काइंड, ठीक है। आगे देखते हैं वो सारे चीज़ जो मैंने आपको बताया है। हैंडीक्राफ्ट्स जो रिप्रोडक्शन वाला क्या है, पॉटरी, हैंड वुवन ब्लैंकेट्स, हैंडमेड ज्वेलरी, क्विल्ट्स स्टिच्ड बाय हैंड, ये सारे चीज़ है हैंडीक्राफ्ट्स में। और लैंडस्केप में ये रहा, लैंडस्केप आपको सिखाया दिया जाएगा। डिपिक्ट ए वैरायटी ऑफ सेटिंग्स, माउंटेन्स, फॉरेस्ट्स, रिवर्स एंड बीचेस, ये सारा स्काई, ये सारे चीज़ आपको सिखाया जाएगा। बुक कवर्स आप कैसे तैयार करते हैं वो भी आपको सिखाया दिया जाएगा, ठीक है। नंबर 3 गया। नंबर 4 में क्या है, फिनिश ड्राइंग। अब आप सीख चुके हैं, अब आपको फिनिश्ड ड्राइंग के लिए यू आर एक्सपेक्टेड टू डू द आउटलाइंस ऑफ फ्लावर्स, बर्ड्स, एनिमल्स, ह्यूमन फिगर्स, मल्टी कलर डिजाइन विथ ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स, ये सारे चीज़ आपको यू आर एक्सपेक्टेड टू डू। फ्लोरल मोटिव सूटेबल फॉर टेक्सटाइल डिजाइन के लिए, बुक कवर, इनविटेशन कार्ड, ग्रीटिंग्स कार्ड, जो सारी चीज़ बताया। और टेक्निक्स ये है, टेक्निक्स ऑफ प्रिपेयरिंग डिजाइंस फॉर लाइन ब्लॉक प्रिंटिंग एंड हाफ टोन प्रिंटिंग, इसका भी एक नमूना हमने तैयार रखा है यहाँ पर, आप देख लीजिए, ठीक है। ये सारे चीज़ ये ब्लॉक प्रिंटिंग का है, ये हाफ टोन प्रिंटिंग का है। मतलब हाफ टोन प्रिंटिंग क्या है, मतलब जो कॉन्टिन्यूस टोन इमेजरी जितना रेंज ऑफ कलर्स को यूज करता है, हाफ टोन प्रोसेस में वो रिड्यूस हो जाता है। विजुअल रिप्रोडक्शन के लिए रिड्यूस कलर के साथ काम होता है, ये हाफ टोन प्रिंटिंग है, ठीक है। बाकी द टेक्निकल एस्पेक्ट ऑफ हाफ टोन प्रिंटिंग आपको बता सकते हैं आपका टीचर जो बता सकते हैं, आई कैन नॉट टेल यू, ठीक है। और लाइन ब्लॉक प्रिंटिंग कैसा होता है, लाइन ब्लॉक है, ये लाइन ब्लॉक प्रिंटिंग है। ये देखिए लाइन ब्लॉक प्रिंटिंग जो है ये हाइब्रिड ऑफ इंटाग्लियो एंड रिलीफ प्रिंटिंग, ये दोनों को मिला के ये मतलब जो टेक्निक है क्या है, लाइन ब्लॉक प्रिंटिंग होता है। इट्स बिगिंस विद द नेगेटिव ऑफ ए लाइन ड्राइंग विंग कंटैक्ट प्रिंटेड ऑनटू ए फोटो सेंसिटाइज्ड मेटल प्लेट के ऊपर ये काम होता है। ये इसका भी आइडिया आपको इस कोर्स से मिलेगा, ठीक है। और नंबर 5 द लास्ट वन क्या है, वो प्रिपरेशन ऑफ पेंसिल एंड कलर लेआउट्स, पेंसिल लेआउट, ठीक है, कलर लेआउट और बुक कवर डिजाइंस, इनविटेशन ग्रीटिंग कार्ड, पोस्टर डिजाइंस, सिंपल एंड डेकोरेटिव लेटरिंग। ये सिंपल एंड डेकोरेटिव लेटरिंग किस लिए है, साइन बोर्ड लिखने के लिए। माउंटिंग ऑफ पिक्चर्स, ये रहा, कैसे पिक्चर माउंट होगा वो भी सिखाया दिया जाएगा आपको। ये सारे चीज़ क्यों आपको सिखाया जा रहे हैं, बिकॉज यू विल अप्लाई इट इन द क्लासरूम एज ए टीचर,
क्योंकि एक टीचर खाली पढ़ाने से टीचर नहीं बनते हैं, आपको ये सारे हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना चाहिए, सो दैट इमीडिएटली अगर आपने कुछ पढ़ा रहे हैं फॉर ए विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द मैटर यू कैन ड्रॉ इट ऑन द ब्लैक बोर्ड। ऐसा नहीं कि आप बच्चों को बोलेंगे कि मेरा तो ड्राइंग नहीं होता है, बेटा तुम आ जाओ तुम थोड़ा बना दो। नहीं नहीं नहीं, यू आर अ टीचर, यू आर एक्सपेक्टेड टू डू ऑल दोज थिंग्स। ठीक है, ये सारे चीज़ होता है यहाँ पर। ठीक है, अच्छा फाइनली हम देखते हैं टास्क या असाइनमेंट क्या है। टास्क असाइनमेंट फाइनली आपसे क्या क्या मतलब डिपार्टमेंट क्या क्या मांगेगा आपको। रिपोर्ट ऑन कलेक्शन ऑफ एनी 3 फॉर्म्स ऑफ फोक आर्ट, हमने फोक आर्ट का लिस्ट रखा है, जा कर के देख लीजिए। कलेक्शन करके आप रिपोर्टिंग करेंगे 3 फॉर्म्स ऑफ फोक आर्ट, ये इंपॉर्टेंट है। हमने एक एग्जॉस्टिव लिस्ट वहाँ पर रखा है, सो आप इधर उधर घूमिएगा मत। दिस पर्टिकुलर वीडियो यू कैन शेयर इट अमंग योर फ्रेंड्स सो दैट उनको भी कोई तकलीफ ना हो। और दूसरा क्या है, रिपोर्टिंग ऑन स्पेसिमेंस ऑफ विजुअल आर्ट अवेलेबल इन द नेबरहुड, स्पेसिमेंस ऑफ विजुअल आर्ट। ठीक है, वो भी आप एक रिपोर्टिंग करेंगे स्पेसिमेन लेकर के। ठीक है, और तीसरा क्या है, द थर्ड वन इज प्रिपरेशन ऑफ एन एल्बम ऑफ ग्रीटिंग कार्ड्स ऑफ चिल्ड्रंस कॉन्शन विथ अप्रोप्रिएट कैप्शन, कैप्शन के साथ आप ये एक एल्बम बनाएंगे। ये सारे चीज़, ये तीन चीज़ इट विल add to your expertise in the art हैंड जो आप बन जाएंगे एट द एंड ऑफ द कोर्स। अगर ऐसा कुछ आप नहीं करेंगे, और इंटर्नशिप के साथ ये जुड़ा हुआ है, इंटर्नशिप बीएड इंटर्नशिप प्रोग्राम के साथ ये पेपर जुड़ा हुआ है। ठीक है, सो टेक प्रॉपर केयर एंड डोंट टेक कैजुअली कि आप आर्ट कौन सीखता है इन द लैटर स्टेज ऑफ लाइफ। नहीं, यू कैन स्टार्ट एनीथिंग एट एनी टाइम, एनी स्टेज ऑफ लाइफ। ये सोच के आप आगे बढ़िए, और आई हैव माई गुड विशेस विथ यू, थैंक यू वेरी मच। और आपने अपस्कूलिंग को अगर पहले बार देख रहे हैं, डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज़ कमेंट, शेयर एंड लाइक। ये मैं चाहता हूं कि आप उसको भारी से भारी मात्रा में शेयर करें, सो दैट इट रीचेस बिग ऑडियंस, और उनका भी फ़ायदा होगा, आपका भी फ़ायदा होगा। इसके साथ हम आज का लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं। आई विल स्पीक टू यू ऑन सम अदर टॉपिक सम अदर डे। थैंक यू वेरी मच।